अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं। यहाँ पे हमारी सुबह का आगाज़ हो चुका था और इसके बाद हमें जाना था गांव घूमने। ही हम गांव के लिए निकल चुके थे। आप हमारे गांव का व्यू चेक कर सकते हैं। प्यारा प्यारा ठंडा ठंडा से यहाँ पे भैंसें पानी में इंजॉय कर रही हैं। उसके बाद हम निकल गए थे थोड़ा बाहर, वहाँ पे थोड़ा एंजॉय किया। फिर ये छोटी छोटी सी गॉड्स हैं जो अपना ग्रास खा रही थी, बहुत ही प्यारी लग रही थी माशाल्लाह। और उसके बाद हम थोड़ा घूम फिर के फिर रायान वाले जो है वो गॉड्स के साथ खेलने में बिज़ी हो गए थे, क्योंकि बच्चों को तो ऐसी चीज़ें पसंद हैं। अली और रायान अपने गॉड को भगा भगा के पता नहीं कहाँ लेके जा रहे थे। उसके बाद हमें निकलना था वापस। ये हम वापस निकल पड़े। तब तक के लिए मिलते हैं कल नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।